हेलो फ्रेंड्स। आज ये आईबॉल का 2.1 होम थिएटर आया हमारे पास में। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है वो आइए आपको चेक करा देते हैं। ये देखिए हमने पावर ऑन किया और ये नॉइज़ चालू हो गया इसका। आप इसको खोलने के लिए इसके ये जो साइड के सारे स्क्रू है इसको एक एक करके निकाल लेना है आराम से। देखिए ये मेन वायर को पकड़ के पीछे की तरफ खींचना है तो ये आसानी से निकल जाता है। कि जो ये बीच में आईसी लगी हुई है इसका नंबर है TDA 2030। ये ख़राब है तो आइए हम इसकी आईसी निकाल लेते हैं। ये जो आईसी है इसको ये डीसोल पंप के मदद से निकालना पड़ता है। तो देखिए ये आईसी हमने पीछे निकाल ली है। तो हम इसको हटा के और नई वाली जो आईसी है वो इसमें लगा देंगे। ये अभी हम गाना प्ले करते हैं।